नमस्कार, आपका ऑटो टॉक चैनल में मैं स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका होस्ट संदीप उपाध्याय। आज हम एक वाहन खरीदी बिक्री केंद्र में आए हैं। ये वाहन खरीदी बिक्री केंद्र ही नहीं है, यहाँ गाड़ियों की डेंटिंग पेंटिंग भी होती है और चीप रेट में, सस्ते रेट में आपको विश्वसनीय काम मिलेगा। हम यहाँ के जो काम देख रहे हैं इनाम भाई से हम खुद बात करते हैं कि वो यहाँ अपने ग्राहकों को कैसी सुविधाएँ दे पाते हैं। इनाम भाई, हेलो, नमस्कार। हमारे यहाँ आपको लगभग गाड़ियों की जो डेंटिंग और पेंटिंग के काम होते हैं वो लगभग आपको हम प्रोवाइड करते हैं, और ऐसे रेट में कि जो कि आपको ये लगे कि भाई कि इस रेट में तो हम इससे बेटर काम नहीं करा सकते। मतलब आपको जो फिनिश हम देते हैं वो शोरूम फिनिश देते हैं। ये गाड़ी अभी हमने रिसेंटली में पूरी फुल पेंट करी है। उसके बाद का जो हमारा प्रोसेस होता है वो समझ लीजिए हमारा लास्ट एंड फाइनल प्रोसेस होता है, वो कहलाता है रबिंग एंड पॉलिश। ये वाला जो प्रोसेस है इस पे आप सेकंड वाला जो वो है, जो हमारा काम का जो प्रोसेस है वो ये है। ये हमने गाड़ी अभी पेंट करके रखी है, इसको अभी हम रबिंग एंड पॉलिश के लिए स्टार्ट कर रहे हैं। इसके बाद हमारा जो प्रोसेस है सिर्फ एक ही प्रोसेस बचता है, वो पॉलिश के बाद वॉशिंग का। ठीक है, अब आप इसका पूरा ओवरऑल व्यू देख सकते हैं। ग्लॉस लेवल, काम का जो फिनिश है वो आप पूरा चेक कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं नई कार नहीं है, ये कार ये 2013 है। ये 2013 की कार है। यहाँ डेंट हुई है। मुझे तो कहीं से नहीं लगता कि ये कार सेकंड हैंड है। देखिए आप, कितना अच्छी शाइनिंग दी गई है इसमें। और ये कार के ऊपर आप गार्ड से देख सकते हैं कि ये कार बनी हुई है यहाँ पे। और इसमें कितना खर्चा आया होगा? अप्रॉक्स इस पे जो खर्चा आता है, हमारा कंप्लीट एक प्रोसेस होता है, उस पे जो खर्चा आता है अराउंड 25,000। 25 फुल डेंट। इस पे हम हर चीज़ करके देते हैं आपको, सिर्फ डेंट और पेंट नहीं है, हम इस पे हर चीज़ करके देते हैं आपको। डेंट पेंट के साथ साथ में हम आपको रबिंग एंड पॉलिश करके देते हैं। हमारा एक यूएसपी है, वो अभी आज की डेट में छत्तीसगढ़ में किसी के पास नहीं है, वो कहलाता है मिरर ग्लेस कोटिंग। वो हम आपको आपकी गाड़ी में उसी प्राइस पे करके देते हैं। उसको अगर आप सिर्फ अगर सेपरेटली अगर आप कराते हैं तो उसका चार्ज आता है एक गाड़ी पे अप्रॉक्स 4,500-5 हज़ार रुपये। ये वाले मॉडल पे, सेडान वाले मॉडल पे आपको लगभग 2,500-3 हज़ार आता है। और अगर आप एसयूवी में कराते हैं तो वो जाता है लगभग 6,000 रुपये के आसपास। इस पे हमारी सब चीज़ें इंक्लूड है, मतलब इंटीरियर भी है, एक्सटीरियर भी है। और एक बार इंजन खोल के दिखाओ। मतलब ये 2013 का मॉडल है। अब आप इस पे इंजन पे आप किसकी क्लीनिंग देखिए, वाकई में कितना साफ है। मतलब आपको जो कलर्स मिलेंगे सब नेचुरल कलर रहेंगे। अगर येलो है तो वो पूरा प्योरली येलो रहेगा। निकल का कलर होता है निकल, तो वो निकल रहेगा। ब्लैक का ब्लैक रहेगा। तो ये सब जो चीज़ें हैं ना, ये हम आपको पूरे एक पैकेज में करके देते हैं। मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम आपको डेंटिंग पेंटिंग करके दे देते हैं और पॉलिश करके दे देते हैं, सब चीज़ें करके हम आपको कंप्लीट देते हैं। ये वाला जो प्रोसेस है ये हमारा पूरी फुल पेंट हो रही है, ये हमारा सेकेंड प्रोसेस है। ये कहलाता है सरफेसर वाला जो प्रोसेस है वो कहलाता है। इसके बाद फिर सीधा पेंट होती है डायरेक्टली। तो ये वाला जो प्रोसेस है ये करने के बाद हम सीधा पेंट पे आते हैं। अब इस पे आप देख लीजिए ग्राउंड पूरा ओवरऑल पे। पेंटिंग का ये गाड़ी पूरी फुल पेंट हो रही है। और हमारे यहाँ जो डेंटिंग का जो काम हुआ जाता है वो होता है पूरा का पूरा डेंट पुलर से। ये जो चीज़ है आपको सिर्फ और सिर्फ शोरूम में ही प्रोवाइड की जाती है, ये वाली फैसिलिटीज़। मोस्टली बी क्लास जो गैरेजेस होते हैं वो उस चीज़ पे इनिशिएटिव नहीं लेते कि भाई कि उनको ये रहता है कि भाई कि हमको हाथ से डेंटिंग करना है। लेकिन इससे आपकी जो डेंटिंग होती है उसमें फिनिश बहुत अच्छा आता है। और वो जो फिनिश होता है वो शोरूम का फिनिश की क्वालिटी रहती है। और शोरूम में मैक्सिमम जो काम होते हैं वो डेंट पुलर से ही होते हैं। और हमारे यहाँ जो काम होता है पूरा शोरूम से रिलेटेड जो होते हैं काम वही होते हैं। इसलिए हम जो काम करते हैं वो पूरा डेंट पुलर पे करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये डेंट पुलर से अभी डेंटिंग कर रहे हैं हमारे डेंटर साहब। इनका नाम है बजरंग भैया, गुड डेंटर। तो बजरंग भैया, आपने पहले कहीं काम किया है? स्पर्श में ये जो चादर को ठोक के बनाया जा रहा है और जो ये आप मिस्टेक डेंट कूलर से कर रहे हैं, इसमें क्या अंतर आता है? ये समय बचता है और जल्दी हो जाता है। जल्दी हो जाएगा, बढ़िया काम आता है।
इसमें क्या खोलना खाना कम पड़ता है। हाँ, हम आपको एक ऐसे कार शोरूम में लाए हैं, मतलब ये सेकेंड हैंड गाड़ियों का, और यहाँ पे गाड़ियों की जो मरम्मत सारी चीज़ें होती हैं, वहाँ पे हमने एक पूरा हब है, एक छत के नीचे आपको सारी फैसिलिटी मिल जाएंगी। तो यहाँ हम आपको सारी चीज़ों से रूबरू करा चुके हैं। आपको यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर छोड़ें, जिससे हम अपने काम को और बेहतर कर सकें।